अच्छा ड्राइवर साहब आज क्या बनाए आप? मटन मटन कितना बना है? 1.5 किलो 1.5 kg। अच्छा काफ़ी बढ़िया मटन है। एकदम सुपर। अच्छा खाने के लिए प्लेट लगा रहे हैं। हाँ ये आ गया चावल। अच्छा ये सलाद भी है। हाँ सलाद भी है। अच्छा मटन जा रहा है उसमें। हाँ मटन ये आ गया नली वाला पीस। वाह काफ़ी बढ़िया मटन है। ये कैसे बनाते हैं? इतना अच्छा मटन लग रहा है देखने में। कौन बनाया है मटन? ये ड्राइवर साहब बनाए हैं। अच्छा आप बनाए हैं? ओहो हो। इनके समर्थन से अच्छा अच्छा। अरे कौन है आप तो निकाल अब